सो आई गॉट माई पार्सल फ्रॉम पर्पल, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के सामने अनबॉक्स करूं, सो लेट्स अनबॉक्स टुगेदर. So guys, basically I have ordered Lakme 9 to 5 Sun Expert Powder Matte Sunscreen. This is a compact powder with SPF PA triple plus. ये बहुत अच्छा आपको एक प्रोटेक्शन देता है ताकि हम सन के एक्सपोजर से बचे रहें. यू कैन सी ये बहुत अच्छा मैट फिनिश देता है. आप इसे डे में अप्लाई कर सकते हो. मैं आपको अपने हाथ पे दिखाती हूँ. सी, मैं आपको अपने स्किन पे भी अप्लाई करके दिखाती हूँ. सो गाइज आप मेरी ये साइड देखो एंड यहाँ मैंने अप्लाई किया है, बिल्कुल हल्का सा, ज़्यादा भी नहीं अप्लाई किया मैंने. आई विजिबली सी द डिफरेंस. If you want a compact powder with a sun protection, then you can definitely buy this product. I will definitely recommend you.